बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाइयों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं आज एक नए टोटके के साथ आपके सामने हाज़िर हूँ। मेरा आज का जो टोटका है वो उन हज़रात के लिए जिनको काफ़ी अरसे से खांसी है, और वो खांसी बलगमी भी हो सकती है और वैसे भी वो खांसी बग़ैर किसी बलगम के उस तरह से भी है। तो मतलब इसमें ये होता है कि बहुत अरसा गुजर जाता है लेकिन इस खांसी से निजात नहीं मिलती। दवाइयाँ वगैरह बहुत इस्तेमाल हो रही होती हैं, डॉक्टरों से रुजू किया जाता है, मुख्तलिफ़ हरबे इस्तेमाल करने के बावजूद इससे छुटकारा नहीं मिल रहा होता है। तो इसके लिए मैं आज एक छोटा सा टोटका आप तक शेयर करूंगा। सबसे पहले बात तो ये है कि आप जिन हज़रात को खांसी है, अरसा हो गया है, वो खांसी ख़त्म नहीं हो रही, वो ये समझते हैं कि हमें मारूसी आ रही है, या फिर ये होता है कि बस अब तो मुझे आराम नहीं आएगा, लिहाजा ना इलाज करवाना है ना कुछ करना है, तो बस उसी तरह खांसते रहना है। तो अपने लिए भी परेशानी और साथ जो बैठा होता है उसके लिए भी परेशानी। जहाँ किसी महफ़िल में आप बैठे हुए हैं तो वहाँ भी आपको सुकून नहीं मिलता और ना ही दूसरे लोगों को सुकून मिलता है। तो इसका इलाज करना, इलाज करवाना, मतलब कोई भी बीमारी है आप उसका इलाज ज़रूर करवाएं, क्योंकि इलाज जो है वो सुन्नत तरीक़ाकार है। यानी आपको इलाज करवाना चाहिए, उसको छोड़ नहीं देना चाहिए कि बस छोड़ दिया जी, अब या तो खुद ही ठीक हो जाएगी या फिर जो है ना खांसते रहेंगे इस तरह ही। तो बस यही मैं अर्ज़ करूँगा। एक तो जिन चीज़ों से आपको खांसी में शिद्दत आती है उनको तर्क कर दें, उनसे बच जाएँ। दो तीन चीज़ मतलब किस्म की होती है। एक तो परमानेंट रहने वाली खांसी होती है और एक एलर्जी की वजह से। एलर्जी का ये टोटका नहीं है, एलर्जी का अलग टोटका होता है। उसके लिए आपने ये इस्तेमाल करना है कि तो मैं बता रहा था कि जो एलर्जी वाली खांसी है उसके लिए तो इलादा उसके लिए टोटका है, लेकिन जो परमानेंट रहने वाली खांसी है उसका इलादा टोटका है। तो अब मैं टोटके की तरफ आता हूँ। टोटका क्या है, इसमें इतना मसला नहीं है, बस ये आप समझ लें कि आपने एक ही चीज़ जो है ना वो लेनी है, हल्दी। हल्दी को आपने आके घर में ला के उसका सफ़ूफ बनाना है, ठीक है जनाब। और सफ़ूफ जब बन जाए, लेकिन उसमें ये ख्याल कीजिएगा कि हल्दी प्योर होनी चाहिए। जो देसी हल्दी होती है वो आपके पास होनी चाहिए, और बाज़ार से हल्दी कूटी हुई हल्दी नहीं होनी चाहिए, बल्कि आप ख़ुद पूरी की पूरी हल्दी लेके आएँ, उसको घर में ला के उसको पीस लें, उसका सफ़ूफ बना लें। अब उस सफ़ूफ को आपने दिन में 3 मरतबा पानी के साथ इसको ले लेना है, ठीक है। और यानी एक आध चम्मच आप उससे बल्कि इस तरह का नहीं, तीन माशे अंदाज़े के तौर पर आप उससे दिन में 3 मरतबा दरमियाने पानी से, मुराद ये कि ना ज़्यादा गर्म हो और ना ज़्यादा ठंडा, ताज़ा पानी हो, ताज़े पानी से आपने लेना है। और ये कम से कम आपने 15 दिन तक इस्तेमाल करना है। 15 दिन के इस्तेमाल के बाद इंशाअल्लाह आपको इसका रिज़ल्ट मिलेगा। तो रिज़ल्ट जब मिलता है तो मैं यही अक्सर कहता हूँ कि आप मेहरबानी करके इन चीज़ों को अपने तक महदूद ना रखें, आगे शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। एक और ख़ास बात बता दूं कि मैंने ये भी ऑब्ज़र्व किया है कि मेरा टोटका आप लोगों तक पहुंच जाता है, लेकिन कुछ हज़रात ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं किया। या तो उनको पता नहीं है या उन्होंने इस तरफ तवज्जो नहीं दी। वीडियो मेरी वॉच करते हैं तो काइंडली मैं आपको ये बता दूं कि जब आप मेरी वीडियो खोलते हैं तो राइट साइड पे, यानी आपके सामने राइट साइड पे एक थोड़ा सा आइकन बना होगा जिस पर सब्सक्राइब लिखा होगा।
بلیک میں بھی ہو سکتا ہے، ریڈ میں بھی ہو سکتا ہے. آپ نے اس کو ٹچ کرنا ہے. ٹچ کریں گے تو وہ میرا چینل سبسکرائب ہو جائے گا، اور پھر آپ میری ویڈیو کو دیکھیے گا، سنیے گا. پھر آپ جو ہے نا ہر بار جب میں ویڈیو بناؤں گا تو انشاءاللہ آپ کے پاس میری ویڈیو پہنچتی رہے گی. سبسکرائب کرنا بھولیے گا نہیں، ٹھیک ہے؟ یہ انتہائی ضروری ہے، وگرنہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس وہ میری جو ویڈیو وہ نہ پہنچ سکے. تو سب سے پہلے آپ سبسکرائب کیجئے گا، اس کے بعد جو ہے نا اس کو لائک کریں یا شیئر کریں، وہ آپ کی مرضی ہے. تو بس یہ بلغمی دمہ کا علاج ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دوں کہ یہ بہترین ایک ٹوٹکا ہے. اگر اس میں خدا نخواستہ ٹی بی ہے تو وہ بھی، اس کا بھی اس میں علاج ہے. ٹھیک ہے نا؟ انشاءاللہ کوشش کیجئے گا. اللہ کے فضل کرم سے شفا من جانب اللہ ہے. امید کرتا ہوں آپ اس کو شیئر بھی کریں گے، اس ٹوٹکے کو استعمال بھی کریں گے. نئی ویڈیو آنے تک اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.